Hello everyone, this class is presented to you by Didymi IAS. In this class, we will be covering Chapter 6 of Class 11 NCERT Indian Constitution at Work. So first of all, let's have a look at the index of this book. And in total, there are 10 chapters and today we will be covering Chapter 6, Judiciary. So after reading this chapter, you would know the meaning of independence of judiciary, the role of Indian judiciary in protecting our rights, the role of the judiciary in interpreting the constitution, and the relationship between the judiciary and the Parliament of India. So these are the topics that we will be covering in this chapter. After reading this chapter, you would understand what is the meaning of independence of judiciary and what is the relationship between the judiciary and the Parliament, how this relationship has been controlled by judiciary through various cases, and also what role the judiciary plays in protecting our rights, and also the role of the judiciary in interpreting the constitution. So these all topics we will be covering in this chapter. So first of all, independence of judiciary. अब independence का मतलब क्या होता है? Independent होके काम करना. That means दूसरों से कुछ नहीं, कोई डर नहीं है, right? Independently working means working without any fear, so that you can work more efficiently. तो judiciary का independent होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि in the last chapter we studied that judiciary का function क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन या फिर जो लॉज है, जो लॉज पार्लियामेंट बना रही है, या फिर बाकी काम जो एग्जीक्यूटिव कर रहा है, जुडिशरी का काम है उसको इंटरप्रेट करना. जुडिशरी विल सी वेदर द वर्क दैट इज़ डन बाय द अदर टू ऑर्गन्स, वेदर इट इज़ अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन और नॉट. जुडिशरी इज़ दैट ऑर्गन विच इज़ सपोज्ड टू अपहेल्ड द essence of the constitution. So अगर judiciary independently काम नहीं कर पाएगी, then obviously things won't go well. Judiciary has to work independently. अगर judiciary independently काम करेगी, then only we can protect our constitution, we can protect our rights. तो judiciary का independently काम करना, बिना किसी डर के काम करना बहुत ज़रूरी है. So independence of judiciary, it means that the other organs of the government like the executive and legislature must not restrain the functioning of the judiciary in such a way that it is unable to do justice. So independently, independent hoke kaam karna matlab jo baki organs hain, legislature aur executive, उनका कोई बीच में इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए. जुडिशरी अपना इंडिपेंडेंटली काम करे, दैट इज़ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी. दी अदर ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट शुड नॉट इंटरफेयर विद द डिसीजन ऑफ द जुडिशरी. नाउ सपोज अगर जुडिशरी जो भी डिसीजन देती है, कोई भी केस में जुडिशरी का जो डिसीजन है, अगर उसका कुछ लिंक हो एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर के साथ, देन ऑब्वियसली दैट विल इफेक्ट द डिसीजन ऑफ द कोर्ट्स. ऑब्वियसली कोर्ट्स उसके अकॉर्डिंग डिसीजन देंगे. सो अगर जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, उनका सब कुछ सेपरेट है फ्रॉम द एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर, ओनली देन द जुडिशरी विल गिव द डिसीजन फ्रीली विद एन ओपन माइंड विदाउट एनी फियर. सो दैट इज़ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी. जजेस मस्ट नॉट बी एबल टू परफॉर्म देयर फंक्शंस, जजेस मस्ट बी एबल टू परफॉर्म देयर फंक्शंस विदाउट फियर और फेवर. सो दिस इज़ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी. किसी और ऑर्गन का इंटरफेरेंस ना होना जुडिशरी के कामों में, दैट इज़ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी. क्योंकि अगर इंडिपेंडेंस होएगी जुडिशरी के पास, ओनली देन इट विल बी एबल टू प्रोटेक्ट द कॉन्स्टिट्यूशन, इट विल बी एबल टू प्रोटेक्ट आवर राइट्स, इट विल बी एबल टू अपहेल्ड द एसेंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. अगर जुडिशरी का लिंक होएगा दूसरे ऑर्गन्स के साथ, पार्लियामेंट के साथ, एग्जीक्यूटिव के साथ, तब जुडिशरी इफेक्टिवली काम नहीं कर पाएगी. रूल ऑफ लॉ को जुडिशरी मेंटेन नहीं कर पाएगी. सो जुडिशरी का इंडिपेंडेंट होना, जुडिशरी का बिना किसी डर के काम करना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो दिस इज़ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी.
Now, how can the independence of judiciary be provided and protected? Now, our constitution, it through many provisions, it provides independence to the judiciary. Constitution में बहुत सारे ऐसे provisions हैं जो चाहते हैं या फिर जो judiciary को independently काम करने के लिए those provisions they tend to give the judiciary to work independently. They provide independence to the judiciary. So for example, first is appointment of judges. जो judges की appointment है उसका legislature वगैरह से कोई लेना देना नहीं है. Suppose ऐसा हो कि prime minister appoint करेंगे chief justice of India को. Suppose अगर ऐसे provision होता then obviously जो भी suppose कोई भी एक जज है right उनका कोई केस चल रहा है उनके पास current prime minister मोदी के पास ठीक है. अब वो जो जज हैं obviously अगर उनके पास कोई मोदी का केस है then obviously he will try to give the decision in favor of मोदी जी क्योंकि उनको लगेगा ठीक है अगर मैं उनके फेवर में डिसीजन दूंगा देन ही विल मेक मी द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया. सो ऐसे लिंक है. आर यू ट्राइंग टू अंडरस्टैंड? अगर जो जजेस की अपॉइंटमेंट है अगर चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट सपोज प्राइम मिनिस्टर करते होते तो ऑब्वियसली अगर किसी जज के पास मोदी का केस जाता प्राइम मिनिस्टर का केस जाता तो वो जज उनको होता दैट इफ़ आई विल गिव डिसीजन अगेंस्ट द प्राइम मिनिस्टर देन ही विल नॉट मेक मी द चीफ जस्टिस ही विल नॉट अपॉइंट मी एज द चीफ जस्टिस. सो इसीलिए जो प्रोसेस ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस है इट इज़ इंडिपेंडेंट. द लेजिस्लेचर इज़ नॉट इन्वॉल्व्ड इन दिस प्रोसेस क्योंकि अगर इन्वॉल्वमेंट होती देन जुडिशरी वुड नॉट हैव बीन एबल टू वर्क इंडिपेंडेंटली. सो these are various type of things which enhance the independence of judiciary. First is the process of appointment of judges. The legislature is not involved in the appointment of judges. Also the judges have a fixed tenure. अब अगर जो judges है उनका जो tenure है वो fixed है. अगर वो टेन्योर भी लेजिस्लेचर के साथ कनेक्टेड होता देन ऑब्वियसली जजेस अपने डिसीजंस अकॉर्डिंगली देते. उनको डर होता कि अगर मैंने लेजिस्लेचर के अगेंस्ट या फिर गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई डिसीजन दिया देन आई विल हैव टू लीव माई पोजिशन. सो जजेस का जो टेन्योर है वो फिक्स्ड है. जजेस चाहे किसी के भी अगेंस्ट डिसीजन दें उनकी टेन्योर के ऊपर कोई असर नहीं होएगा. सो दिस इज़ दी सेकेंड प्रोविजन. Security of tenure ensures that judges could function without fear or favor. Next is the constitution prescribes a very difficult procedure for removal of judges. Jo judges ko remove karne ka bhi process hai that is very difficult. So this also enhances independence of judiciary. This also allows the judges to work effectively without any fear. Next is the judiciary is not financially dependent on either the executive or legislature. Financially dependent मतलब उनकी जो salaries और allowances हैं उनका भी बाकी organs executive या legislature के साथ कोई भी connection नहीं है. This also enhances the independence of judiciary. Also the actions and decisions of the judges are immune from personal criticisms. The judiciary has the power to penalize those who are found guilty of contempt of court. Judges जो भी decisions देते हैं उनके जो decisions हैं उनको personally criticize नहीं किया जा सकता. अगर कोई करेगा then that will amount to contempt of court and the court will then decide whether it amounted to contempt of court or not. So क्योंकि judges की appointment, judges का removal process, judges की जो tenure है वो fixed है उनके जो decisions हैं उनको personally criticize नहीं किया जा सकता. तो ये जो सारे provisions हैं ये enhance करते हैं independence of judiciary. ये जो provisions हैं ये judges को motivate करते हैं that you work without any fear. आप वो decision दो which is according to the constitution. You should not be afraid of any afraid of legislature or executive क्योंकि आपकी अपॉइंटमेंट आपका रिमूवल आपकी सैलरीज इट इज़ नॉट डिपेंडेंट ऑन देम. सो यू वर्क इफेक्टिवली यू प्रोटेक्ट द कॉन्स्टिट्यूशन. सो दिस इज़ हाउ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी हैज़ बीन प्रोवाइडेड एंड प्रोटेक्टेड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन.
नेक्स्ट इज अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस. तो हमने अब देखा कि अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस है वो दैट इज़ नॉट रिलेटेड टू द लेजिस्लेचर. सो लेट्स सी हाउ जजेस आर अपॉइंटेड. सो जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट आर अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट. अब ये जो प्रोसेस था अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस का, इसमें बहुत ज़्यादा अ लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म वॉज इन्वॉल्व, अ लॉट ऑफ केसेज वर इन्वॉल्व, लॉट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स वर इन्वॉल्व. तो इसमें काफ़ी सारे केसेज हैं. सो फर्स्ट इज दैट फर्स्ट जजेस केस, देर इज सेकेंड जजेस केस एंड रिसेंटली एनजैक, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन. सो दीज आर सम ऑफ द केसेज दैट आर रिलेटेड टू अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस. सो द जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट आर अपॉइंटेड बाई द प्रेजिडेंट. द चीफ जस्टिस इज अपॉइंटेड बाई द प्रेजिडेंट आफ्टर कंसल्टेशन विद सच जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट्स एज ही डीम्स नेसेसरी. सो जो हमारे चीफ जस्टिस होते हैं उनका अपॉइंटमेंट कौन करेंगे? प्रेजिडेंट हमारे. बट प्रेजिडेंट अकेले ये नहीं कर सकते, उनको कंसल्ट करने पड़ेंगे जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट. अब जो कंट्रोवर्सी थी, जो मैंने आपको बोला कॉन्फ्लिक्ट्स थे, अब कंट्रोवर्सी ये थी कि जो कंसल्ट करना है, कंसल्ट करने का मतलब क्या है? सिर्फ बस कंसल्ट ही करना है या फिर उस कंसल्टेशन के ऊपर वर्क भी करना है, उस कंसल्टेशन को कुछ मैंडेटरी टाइप मानना है? सो दिस वाज द कंट्रोवर्सी दैट वाज इन्वॉल्व्ड एंड दैट वी विल सी लेटर ऑन इन द नेक्स्ट स्लाइड. नाउ चीफ जस्टिस तो हमने देख लिया कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे आफ्टर कंसल्टिंग विद सच जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट एज ही डीम्स नेसेसरी. द अदर जजेस आर अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट आफ्टर कंसल्टेशन विद द चीफ जस्टिस एंड सच अदर जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट एज ही डीम्स नेसेसरी. सो दिस इज द वे हाउ द अदर जजेस आर अपॉइंटेड. The consultation with the Chief Justice is obligatory. तो जब भी बाकी जजेस को अपॉइंट करना है तो जो चीफ जस्टिस है उनकी जो कंसल्टेशन है दैट इज़ ऑब्लीगेटरी. द प्रेजिडेंट ही इज इट इज़ ऑब्लीगेटरी ऑन हिम टू कंसल्ट द चीफ जस्टिस वाइल ही इज़ अपॉइंटिंग एनी जज अदर दैन द चीफ जस्टिस. नाउ द कॉन्ट्रोवर्सी ओवर कंसल्टेशन. सो फर्स्ट जज केस, अब ये जो केस था इसमें कोर्ट ने ये बोला था कि प्रेजिडेंट ने ये जो कंसल्ट करना है वो बस एक एक्सचेंज ऑफ व्यूज़ है, उसको मानना ना मानना दिस इज़ अप टू द प्रेजिडेंट. तो अगर ये प्रेजिडेंट के हाथ में हो गया, मतलब क्योंकि कंसल्टेशन तो ज़्यादा नहीं है, बस एक पूछना है, लाइक जस्ट अ काइंड ऑफ फॉर्मेलिटी, तो प्रेसिडेंट के हाथ में हो गया सब कुछ. प्रेसिडेंट मतलब प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर मतलब एग्जीक्यूटिव, राइट? तो या फिर ऐसे लेजिस्लेचर. सो ये तो फिर अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस कहाँ चलेगी? बाकी ऑर्गन्स के पास. सो सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना डिसीजन था इट वाज रिवर्स्ड इन द सेकंड जजेस केस. सेकंड जजेस केस में कोर्ट ने ये बोला that the word consultation amounts to concurrence. It ruled that the advice tendered by the Chief Justice of India is binding on the President in the matters of appointment of the judges of Supreme Court. फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि प्रेसिडेंट को ये नहीं है कि उनको बस कंसल्ट करना है, नहीं, प्रेसिडेंट को चीफ जस्टिस जो भी एडवाइस देंगे व्हेन ही विल बी कंसल्टिंग हिम दैट एडवाइस विल बी बाइंडिंग ऑन द प्रेसिडेंट. दैट मींस चीफ जस्टिस जो एडवाइस करेंगे, जुडिशरी जो एडवाइस कर रही है, वही बात प्रेसिडेंट को माननी पड़ेगी. दिस वॉज हेल्ड इन द सेकेंड जजेस केस. But the Chief Justice would tender his advice after consulting two of his senior most colleagues. But Chief Justice ने जो advice देनी है वो उनकी अकेले की advice नहीं होएगी. He will give this advice after consulting two of his senior most colleagues. नेक्स्ट इज़ द थर्ड जजेस केस. द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया शुड कंसल्ट अ कोलेजियम. इसमें फिर इस केस में द कोर्ट हेल्ड दैट चीफ जस्टिस ने एक कॉलेजियम को कंसल्ट करना है. दैट कॉलेजियम विल कंसिस्ट ऑफ फोर सीनियर मोस्ट जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड इवन इफ टू जजेस गिव एन एडवर्स ओपिनियन ही शुड नॉट सेंड द रिकमेंडेशन टू द गवर्नमेंट. तो फिर फाइनली ये डिसाइड हुआ कि चीफ जस्टिस क्या करेंगे, जो फोर सीनियर मोस्ट जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, ही विल कंसल्ट देम एंड उसमें मेजॉरिटी के अकॉर्डिंग ही विल एडवाइस द प्रेसिडेंट. अब अगर उसमें जो कॉलेजियम है वो जो अगर दो जजेस भी उनका ओपिनियन
डिफरेंट है, देन ऑल्सो चीफ जस्टिस शुड उनको ज़्यादा और डिसीजन अपना चेंज करना चाहिए. दैट मीन्स एक मेजॉरिटी जो सबको जो सबके लिए जो सब मान रहे हो वैसा डिसीजन लेना चाहिए, एंड देन ही शुड फॉरवर्ड दैट डिसीजन टू द प्रेसिडेंट. सो दैट मीन्स कि ये जो अपॉइंटमेंट है वो प्रेसिडेंट के हाथ में नहीं है, एग्जीक्यूटिव के हाथ में नहीं है, दैट इज़ विद द जुडिशरी इटसेल्फ, चीफ जस्टिस के हाथ में है. या फिर चीफ जस्टिस जिन कॉलेजियम को या फिर फोर सीनियर मोस्ट जजेस को जिनसे एडवाइस लेंगे उनके ऊपर है. सो दिस इज़ हाउ जजेस आर अपॉइंटेड. अब जो चीफ जस्टिस हैं उनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, एंड यूजुअली जो कन्वेंशन है वो ये है कि जो भी कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज होते हैं ही इज़ अपॉइंटेड एज द चीफ जस्टिस. सो दिस वॉज अबाउट फर्स्ट जजेस केस, सेकेंड जजेस केस एंड थर्ड जजेस केस. तो दिस इज़ हाउ जजेस आर अपॉइंटेड. अब इसके अलावा एक जो रीसेंट कॉन्ट्रोवर्सी थी दैट वॉज नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, और एज वी कॉल इट NJAC. इसमें ये था कि जो हमारी जो मोदी गवर्नमेंट थी उन्होंने ये बोला कि ये जो अपॉइंटमेंट है जजेस की उसमें तो बेसिकली हमने देखा चीफ जस्टिस डिसाइड करेंगे या फिर वो जो कॉलेजियम है फोर सीनियर मोस्ट जजेस का, तो वो कहते इसमें सिर्फ जुडिशरी इन्वॉल्व है अपॉइंटमेंट में. तो ही सेड दिस इज़ नॉट फेयर, इक्वली कुछ लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के मेंबर्स भी होने चाहिए इन द प्रोसेस ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस. बट देन अगेन द कॉन्ट्रोवर्सी वो कॉन्ट्रोवर्सी अगेन स्टार्टेड, एंड दैट वॉज नॉट एंड दिस NJAC प्रोसेस इट वॉज नॉट एक्सेप्टेड बाय द जुडिशरी. तो इसीलिए वो फिर चीज़ नहीं मानी गई, एंड दिस प्रोसेस दिस कॉलेजियम प्रोसेस इज स्टिल फॉलोड इन द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस. सो दिस वॉज अबाउट अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस. नाउ वी विल डिस्कस रिमूवल ऑफ जजेस. अब हमने ये तो देख लिया कि जजेस की अपॉइंटमेंट कैसे होती है, अब रिमूवल कैसे होता है. नाउ रिमूवल ऑफ जजेस इट इज़ अ टफ प्रोसीजर. रिमूव जजेस कैसे होते हैं, बाय एन ऑर्डर ऑफ द प्रेजिडेंट. प्रेजिडेंट के ऑर्डर से रिमूव होंगे, बट प्रेजिडेंट ये ऑर्डर तभी देंगे जब ये रिमूवल का जो पूरा प्रोसेस है ये दोनों हाउसेज लोकसभा एंड राज्यसभा उनमें पास होएगा विद स्पेशल मेजॉरिटी. स्पेशल मेजॉरिटी से जब दोनों हाउसेस अप्रूव करेंगे देन ओनली द प्रेसिडेंट इट विल ऑर्डर अ रिमूवल ऑफ अ जज. नाउ किन ग्राउंड्स के ऊपर रिमूवल हो सकती है, देर आर टू ग्राउंड्स, प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकेपेसिटी. इन दो ग्राउंड्स के ऊपर अ जज कैन बी रिमूव्ड. अब पूरा प्रोसीजर क्या है, अगर तो किसी भी जज को रिमूव करने का जो मोशन है ठीक है अगर वो लोकसभा में इंट्रोड्यूस हो रहा है देन दैट मोशन हैज़ टू बी सपोर्टेड और साइंड बाय 100 मेंबर्स, एंड इफ़ इट इज़ बीइंग इंट्रोड्यूस्ड इन द राज्यसभा देन इट हैज़ टू बी साइंड बाय 50 मेंबर्स. तो लोकसभा के केस में 100 मेंबर्स एंड राज्यसभा के केस में 50 मेंबर्स. तो अगर लोकसभा में है तो वो जो 100 मेंबर्स साइन करके मोशन दे रहे हैं दे विल गिव इट टू द स्पीकर ऑफ लोकसभा. राज्यसभा के केस में दे विल गिव इट टू द चेयरमैन ऑफ राज्यसभा. अब ये जो स्पीकर या फिर चेयरमैन है उन जिनको मोशन दिया जा रहा है दे कैन ईदर एडमिट दैट मोशन और दे कैन ईदर रिफ्यूज टू एडमिट इट. अब अगर वो एडमिट कर लेते हैं देन दे विल कॉन्स्टिट्यूट अ कमेटी, अ 3-member कमेटी टू इन्वेस्टिगेट इन टू द चार्जेस. जो स्पीकर या फिर चेयरमैन है वो एक 3-member कमेटी बनाएंगे जो इन चार्जेस को इन्वेस्टिगेट करेंगे. नाउ दैट 3-member कमेटी इट विल कंसिस्ट ऑफ द चीफ जस्टिस और अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, सेकेंड अ चीफ जस्टिस ऑफ अ हाई कोर्ट एंड अ डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट. तो ये जो स्पीकर या फिर चेयरमैन वो एक 3-member कमेटी बनाएंगे दैट विल कंसिस्ट ऑफ द चीफ जस्टिस और अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, अ चीफ जस्टिस ऑफ अ हाई कोर्ट और एंड अ डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट. नेक्स्ट, इफ़ द कमेटी फाइंड्स द जज टू बी गिल्टी देन द हाउस कैन टेक अप द कंसिडरेशन ऑफ द मोशन. अब ये जो कमेटी कंसिडर करेगी एंड अगर कमेटी को लगता है दैट येस द जज इज़ गिल्टी
ऑफ प्रूव्ड मिसबिहेवियर और इनकेपेसिटी ओनली देन दैट हाउस विल कंसिडर दैट मोशन. नाउ वेन दैट मोशन विल बी पास्ड बाई ईच ऑफ द हाउस बाई स्पेशल मेजॉरिटी एंड देन इट विल बी प्रेजेंटेड टू द प्रेजिडेंट एंड देन द प्रेजिडेंट विल ऑर्डर द रिमूवल ऑफ द जज. नाउ प्रीवियसली वी सेड दैट दिस रिमूवल प्रोसेस इज वेरी डिफिकल्ट. नाउ यू मस्ट हैव सीन दैट हाउ डिफिकल्ट दिस रिमूवल प्रोसेस इज. सो किसी भी जज के रिमूवल में दोनों हाउसेज इन्वॉल्व होते हैं एंड ये जो कमेटी है यू विल हैव टू रिमेंबर दिस कि कमेटी में कौन से तीन मेंबर्स होते हैं एंड स्पेशल मेजॉरिटी के साथ ये जो पूरा प्रोसेस है दैट इज़ पास्ड. सो दिस वाज अबाउट द रिमूवल ऑफ जजेस. नेक्स्ट इज़ द स्ट्रक्चर ऑफ द जुडिशरी. अब हमारा जो जुडिशरी का स्ट्रक्चर है वो एक सिंगल इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम है. पूरा ये जो स्ट्रक्चर है इट इज़ इंटीग्रेटेड. पंजाब का पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट है दैट इज़ कनेक्टेड विद द सुप्रीम कोर्ट. सबसे नीचे लोअर कोर्ट्स हैं, देन वी हैव हाई कोर्ट्स एंड देन वी हैव सुप्रीम कोर्ट. ऐसा नहीं है कि जो पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट है उनके डिसीजंस अलग रहेंगे. नो, वहाँ से भी हम अपील कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट को. कोई भी यूपी हाई कोर्ट है वहाँ से हम सुप्रीम कोर्ट को अपील कर सकते हैं. तो वो एक इंटीग्रेटेड सिस्टम है. किसी भी हाई कोर्ट से हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं. सो हमारा जो सिस्टम है, जुडिशियल सिस्टम है, दैट इज़ अ सिंगल इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम. दिस मीन्स दैट अनलाइक सम अदर फेडरल कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड, इंडिया डज नॉट हैव सेपरेट स्टेट कोर्ट्स. द स्ट्रक्चर ऑफ द जुडिशरी इन इंडिया इज पिरामिडिकल विद द सुप्रीम कोर्ट एट द टॉप, द हाई कोर्ट्स बिलो देम एंड डिस्ट्रिक्ट एंड सबॉर्डिनेट कोर्ट्स एट द लोएस्ट लेवल. द लोअर कोर्ट्स फंक्शन अंडर द डायरेक्ट सुपरिंटेंडेंस ऑफ द हाई कोर्ट. सी, दिस इज़ द पिरामिडिकल स्ट्रक्चर. सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है और लोअर कोर्ट्स है. नाउ इट इज़ इंटीग्रेटेड, सेपरेट नहीं है. अपील्स एंड में कहाँ जानी है, सुप्रीम कोर्ट में. सारा इंटीग्रेटेड सिस्टम है. नाउ ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. अब ज्यूरिसडिक्शन का मतलब क्या होता है? ज्यूरिसडिक्शन मीन्स पावर्स का दायरा. कहाँ कहाँ तक या फिर कौन कौन सी पावर्स है सुप्रीम कोर्ट के पास, दैट इज़ ज्यूरिसडिक्शन. व्हाट इज़ द एरिया ऑफ पावर्स, दैट इज़ ज्यूरिसडिक्शन. नाउ दिस इज़ डिवाइडेड अंडर वेरियस हेड्स. फर्स्ट इज़ ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. सबसे पहले लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब है कि जो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की ही पावर है, ओरिजिनली सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की ही पावर है. किसी भी और कोर्ट, लोअर कोर्ट या फिर हाई कोर्ट के पास वो पावर नहीं है. दैट मीन्स द ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. इट मीन्स केसेस दैट कैन बी डायरेक्टली कंसिडर्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट. बाकी केसेस में तो हम देखते हैं, पहले लोअर कोर्ट में जाएंगे, देन वी गो टू हाई कोर्ट एंड देन वी अपील टू द सुप्रीम कोर्ट. बट जो केसेस ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के अंडर आते हैं उनमें वी कैन डायरेक्टली गो टू द सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि उनसे रिलेटेड जो पावर है दैट इज़ ओनली विद द सुप्रीम कोर्ट. अब कौन सी पावर्स हैं जो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास हैं? वो है कुछ भी फेडरल रिलेशंस से रिलेटेड जो भी केसेस हैं. जैसे अगर कोई भी दो स्टेट्स के बीच में झगड़ा होता है, अगर पंजाब एंड हरियाणा का कोई भी झगड़ा है, कोई कॉन्फ्लिक्ट है, दैट कैन बी कंसिडर्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट. या फिर सेंटर और किसी भी स्टेट का कोई झगड़ा है, दैट ऑल्सो कम्स अंडर द ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. सो किसी भी दो स्टेट्स के बीच में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट या फिर सेंटर या फिर स्टेट के बीच में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट, इट कम्स अंडर द ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. सच काइंड ऑफ केसेस कैन ओनली बी कंसिडर्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट. दिस इज ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. नेक्स्ट इज रिट ज्यूरिसडिक्शन. वी हैव ऑलरेडी कवर्ड इन दिस इन द चैप्टर फंडामेंटल राइट्स. उसमें वी हैव स्टडीड दैट सुप्रीम कोर्ट इट प्रोटेक्ट्स आवर फंडामेंटल राइट्स. अब ये देखो, ये जो फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए रिट ज्यूरिसडिक्शन है, ये ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के अंडर नहीं आती, क्योंकि ये जो रिट ज्यूरिसडिक्शन है ये हाई कोर्ट के पास भी है. ये ओरिजिनली सिर्फ सुप्रीम कोर्ट की पावर नहीं है. दैट इज़ व्हाई इट डज़ नॉट कम अंडर द ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन.
सो रिट ज्यूरिस्डिक्शन, इसके अंडर द सुप्रीम कोर्ट इट कैन इशू वेरियस रिट्स विच वी हैव ऑलरेडी कवर्ड इन द चैप्टर ऑन फंडामेंटल राइट्स. सो दिस इज रिट ज्यूरिस्डिक्शन. नेक्स्ट इज एपिलेट ज्यूरिस्डिक्शन. एपिलेट का मतलब है जो केसेस सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं थ्रू अपील. सुप्रीम कोर्ट जो है वो हमारे हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील है, उनके ऊपर तो कुछ भी नहीं है. जो लास्ट और हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील है दैट इज़ द सुप्रीम कोर्ट. अ पर्सन कैन अपील टू द सुप्रीम कोर्ट अगेंस्ट द डिसीजंस ऑफ द हाई कोर्ट. सो बट अगर हाई सुप्रीम कोर्ट के पास जाना है देन हाई कोर्ट मस्ट सर्टिफाई. एक सर्टिफिकेट ऑफ फिटनेस होता है जो हाई कोर्ट देते हैं, उसमें हाई कोर्ट सर्टिफाइज दैट द केस इज़ फिट फॉर अपील. दैट इज़ टू से दैट इट इन्वॉल्व्स अ सीरियस मैटर ऑफ इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन. उस सर्टिफिकेट में हाई कोर्ट बताते हैं ये दैट येस दिस केस इज़ फिट फॉर अपील टू द सुप्रीम कोर्ट. देन यू कैन गो टू द सुप्रीम कोर्ट. इन एडिशन टू दिस इन क्रिमिनल केसेस इफ द लोअर कोर्ट हैज़ सेंटेंस्ड अ पर्सन टू डेथ देन ऑल्सो एन अपील कैन बी मेड टू द हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट. बट ऑल्सो द सुप्रीम कोर्ट होल्ड्स द पावर टू डिसाइड वेदर टू एडमिट अपील्स इवन वेन अपील इज नॉट अलाउड बाय द हाई कोर्ट. नेक्स्ट इज एडवाइजरी ज्यूरिस्डिक्शन. एडवाइजरी का मतलब है कुछ एडवाइस से रिलेटेड. तो इसके अंडर ये है कि प्रेजिडेंट जो है, द प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया कैन रेफर एनी मैटर दैट इज़ ऑफ पब्लिक इम्पॉर्टेंस और दैट विच इन्वॉल्व्स इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन टू द सुप्रीम कोर्ट फॉर एडवाइस. इसके अंडर प्रेजिडेंट कोई भी एडवाइस मांग सकते हैं सुप्रीम कोर्ट से. बट वॉट यू हैव टू रिमेंबर इन दिस इज़ दैट अगर प्रेजिडेंट कोई भी एडवाइस मांग रहे हैं स्टिल द सुप्रीम कोर्ट इज़ नॉट बाउंड टू गिव एडवाइस. एंड इन केस सुप्रीम कोर्ट ने एडवाइस दे दी है स्टिल द प्रेजिडेंट इज़ नॉट बाउंड टू एक्सेप्ट सच एन एडवाइस. तो इसको याद रखना. It allows the government to seek legal opinion on a matter of importance before taking action on it. This may prevent unnecessary litigation later. Secondly, in the light of the advice of Supreme Court, the government can make suitable changes in its actions or legislations. Also, the decisions made by the Supreme Court are binding on all other courts within the territory of India. So, ये तो ज्यूरिस्डिक्शन हो गया. ओरिजिनल ज्यूरिस्डिक्शन, रिट ज्यूरिस्डिक्शन, एपिलेट ज्यूरिस्डिक्शन, एडवाइजरी ज्यूरिस्डिक्शन, ये ज्यूरिस्डिक्शंस होगी. उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के जो भी डिसीजंस होते हैं दे आर बाइंडिंग ऑन ऑल अदर कोर्ट्स. कोई भी हाई कोर्ट, कोई भी लोअर कोर्ट, उनके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस दे आर बाइंडिंग. बट सुप्रीम कोर्ट के डिसीजंस सुप्रीम कोर्ट के खुद के ऊपर बाइंडिंग नहीं है. एनी टाइम सुप्रीम कोर्ट कैन चेंज इट्स ओन डिसीजंस. सो द डिसीजंस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट आर बाइंडिंग ऑन ऑल दी अदर कोर्ट्स बट नॉट ऑन द सुप्रीम कोर्ट. The Supreme Court itself is not bound by its decisions and can at any time renew it. Besides, if there is a case of contempt of court, then the court itself decides such cases. So, this was about the jurisdiction of the Supreme Court.